गए प्रियंबद केश कंबली गुफा के। आ गए प्रियंबद केश कंबली गुफा के। राजा ने आसन दिया, कहा कृतकृत्य हुआ मैं तात पधारे आप। भरोसा है अब मुझको साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गण दौड़े, लाए असाध्य वीणा साधक के आगे रख उसको हट गए। सभी की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गईं प्रियंबद के चेहरे पर। ये वीणा उत्तराखंड के गिरि प्रांतर से घने वनों में जहां तपस्या करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा इतिहास तो न जान सके हम, किंतु सुना है वज्र कीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीट तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करिशुंडों सी डालें हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे कि हरि उसके वतकल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंचती थी पाताल लोक। उसकी ग्रंथ प्रवण शीतलता से फण टिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीट तरु से वज्र कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की। वीणा पूरी हुई, साथ साधना, साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, लंबी सांस लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सारे जाने माने कलावंत। सबकी विद्या हो गई अकारथ दर्पचूर, कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे ना साध सका। अब ये असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई, पर मेरा अब भी है विश्वास कृच्छ तप वर्ज कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी जब इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंबद लो, ये सम्मुख रही तुम्हारे वज्र कीर्ति की वीणा। ये मैं, ये रानी, भरी सभा, ये सब उदग्र पर युत्सुक जन मात्र प्रतीक्षमाण। केश कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया। वीणा उस पर रख पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम अस्पर्श छुअन से छुए तार, धीरे बोला, राजन पर मैं तो कलावंत हूं नहीं, शिष्य साधक हूं, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्र कीर्ति प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विवल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंबद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया। धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी। अरे प्रियंबद क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा क्या सचमुच है असाध्य? पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंबद साध रहा था वीणा नहीं, स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निविड़ में वो अपने को सौंप रहा था उसी किरीट तरु को।
कौन प्रियंबद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे। कौन बजावे ये वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। भूल गया था केश कंबली राजसभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे खड़ा था जीवित वही किरीट तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फाण पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंबद। ओ विशाल तरु, शस्त्र सहस्त्र पल्लवन पदझरों ने जिसका नित्य रूप संवारा, कितनी बरसातों कितने खद्दोतों ने आरती उतारी, दिन भांवरे कर गए गुंजरित रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए, सांझ सवेरे अनगिन अनचीने खग कुल की मोद भरी क्रीड़ा काकली डाली डाली को कपा गई। ओ दीर्घकाय, ओ पूरे झारखंड के अग्रज तात सखा गुरु आश्रय त्राता महाच्छाय, ओ व्याकुल मुखरित वन धनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष स्तब्ध संयत संयुत निर्वाक, कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे। तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से हाथ करे आघात, छीनने को तारों से एक चोट में वो संचित संगीत जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं, वीणा ये मेरी गोद में रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरुतात, संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए, मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंकूं तेरे अनुभव का एक एक अंतः स्वर, तेरी दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय, गा तू तेरी लय पर मेरी सांसें भरें पूरे रीतें विश्रांति पाएं, गा तू ये वीणा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अक्षत आत्म भरित रसविद तू गा, मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा स्मृति का श्रुति का तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ, मुझे स्मरण है बदली कौंद पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पट-पट, घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौंके खग शावक की चिहुक, शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कोहरे में छनकर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप, गडरियों की अनमनी बांसुरी, कठफोड़े का ठेका, फुल सुगनी की आतुर फुरकन, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल की झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल लहरियों की सरसर ध्वनि, कूंजों का क्रेंकार, कांद लंबी टिटिब्ध की पंख युक्त सायक सी हंस बलाका, चीड़ वनों में कंद अंध उन्मत्त पतंग की जहां तहां टकराहट, जल प्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झनकार, पुकारों की यति में संस्कृति की साए साए। हाँ, मुझे स्मरण है दूर पहाड़ों के काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंगार रहा हो यूथ, थतराहट चढ़ती बहिया की रेतीले कगार का गिरना, छप छड़ाप
झंझा की फुफकार, तप्त पेड़ों का अर्रा कर टूट टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत, जमे पाले से तनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन, ऐठी मिट्टी की स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद स्वर गूंज अनुगूंज, सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारे, गर्जन, घुरघुर, चीख, भूख, हुक्का, चिचियाहट, कमल कुमुद पत्थरों पर जोर पैर, द्रुत धावित जल पंक्षी की चाप, थाप दादुर की चकित छलांगों की, थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप अधीर, अचंचल धीर थाप भैंसों की भारी खुरकी। मुझे स्मरण है उझक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है उस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौंकी सी सेहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, मौमाखियां असंख्य झूमती करती है गुंजार, उस लंबे विलमे छन का तंद्रालस ठहरा, और सांझ को जब तारों की तरल कपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी निसंख्य सवत्सा युक्ति माताओं के आशीर्वाद उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान। मुझे स्मरण है और चित्र प्रत्येक शब्द विजड़ित करता है मुझको, सुनता हूं मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे शोक वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूं। मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूं, सुनता हूं मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान। मैं नहीं, मैं कहीं नहीं। ओ रे तरु, ओ रे वन, ओ स्वर संभार नादमय संस्कृति, ओ रस प्लावन, मुझे क्षमा कर भूल अकिंचनता को मेरी, मुझे ओट दे ढक ले छा ले ओ शरण, मेरे गूंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबा ले। आ मुझे भुला तू उतर वीण के तारों में, अपने से गा, अपने को गा, अपने खग कुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध, अपने छाया तब वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। तू गा, तू सन्निधि पा, तू खो, तू आ, तू हो, तू गा। राजा जागे, समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां, अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा, किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पद रखता जालिक मायावी, सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी छलक गई, रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया। अवतरित हुआ संगीत स्वयं तू, जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभाव में। डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तिरे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यशः काय वरमाल ये गाती थी मंगल गीत, दुदुम्बी दूर कहीं बजती थी। राज मुकुट सहसा हल्का हो आया, मानो हो फूल शिरिष का। ईर्ष्या महदा कांक्षा द्वेष चाटू का सभी पुराने लुगड़े से झड़ गए। निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर हो कर देता। रानी ने अलग सुना, छटती बदली में एक कौंद कह गई, तुम्हारे ये मणि मानक कंठहार पट वस्त्र मेखला किंकिनी सब अंधकार के कन है।
आलोक एक है प्यार अन्य, उसी की विद्युल्लता घेरती रहती है रसभार मेघ को। थिरक उसी की छाती पर थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है आश्वस्त सहज विश्वास भरी हानि। उस एक प्यार को साधो सभी ने अलग अलग संगीत सुना। इसको वो कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन, इसको वो भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुद ही। किसी एक को नई वधू की सहनी सी पायल, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल ग्राहकों की आस्पर्धा भरी बोलियां, चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा की, और पांचवें को लोहे पर सधे हथौड़े की सम चोटें की, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक, बटिया पर चमरौधे की रूंधी चाप सातवें की, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते हुए जल की छुल छुल। इसे कमक लट्टिन की एड़ी के घोंघरों की, उसे युद्ध का ढोल, इसे संध्या गोधुली की लघु टुनटुन, उसे लय का डमरुनाद, इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजिम्ब विकराल काल। सब डूबे तिरे छिपे जागे हो रहे वंशवत स्तब्ध, यत्ता की सब अलग अलग जागी, संगीत हुई पा गई विलय, वीणा फिर मूक हो गई। साधु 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 साधु, राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल, जनता विवल हो कह उठी धन्य हे स्वरजित धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख, धक मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुक्ता माँ हट जाए। दीठ से दुलराती उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय मेरा कुछ नहीं, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ सौंप दिया था। सुना आपने जो वो मेरा नहीं न वीणा का था, वो तो सब कुछ की तथता थी, महाशून्य, वो महामौन अविभाज्य अनाप्त अद्रवित अप्रमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्यंबत केश कंबली, लेकर कंबल के गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक, यों मेरी वाणी भी मौन हुई।